क्या हो गया? कहाँ हो आई? हाँ, कहाँ जा रही हो? किसके लिए? और तुम कहाँ गई थी? बोलो बोलो बोलो। चलो, तुम भी पानी भरने जा रहे हो? और कौन है? ये देखो। और कहाँ है? नहीं नहीं, अच्छा खाना लेके आई हो? मुझे खिला लो। हैं? मुझे खिला दो खाना, भूख लगी है मुझे। नहीं खिलाना? मुझे खिला दो। अरे क्यों? भूख लग रही है मुझे। ये दे, मुझे भी खिला दो ऐसे ही। मुझे खिला दो, मुझे भी खिला दो। क्या? भूख लग रही है? क्यों? इसमें भी क्यों झूठ हो गई? मुझे भूख लग रही है, झूठ क्यों बोलूँगा? फिर नहीं खिलाओगी? बिल्कुल साफ मना है कि नहीं खिलाऊंगी। चलो रहने दो, अब फिर आज हम भूखे रहेंगे पूरे दिन। तुम खिलाओगी खाना? कौन खिलाएगा मुझे खाना? लाओ खिलाओ, चलो। और कौन खिलाएगा? देखो ये खिलाएंगी। और कौन खिलाएगा? लाओ खिलाओ। तुम भी खिलाओगे? और खिलाओ, लाओ खिलाओ। क्या लेके आई हो? ये तो खिला नहीं रही, मना कर रही है। ये मना कर दिया इसने, मुझे मना कर दिया, बोले मैं नहीं खिलाती। क्यों खिलाए? तुम भी नहीं खिलाओगी? तुम भी नहीं खिलाओगी? मुझे खिलाओ। क्या लेके आई हो? खिलाओ। हैं? अरे चलो कल खिला देना, ठीक है? ठीक है ठीक है। हाँ हाँ, कल खिला देना, ठीक है? ठीक है। हैं? कौन? ये तुम पल्लेवारी, मुँह में मत दो, मुँह में मत दो। ये तो उसकी टक्कर की। कहाँ गई वो? रमा? रमा पानी लेने गई। और तुम नहीं आती इसके वाले स्कूल में? क्यों? अच्छा पापा पैसे ले आए? वो मुझे लाके दो, मुझे कल लाके दोगी? कितने लाए थे? हाँ कल लाएंगे। हाँ तुम क्या लेने गए थे? खाना ले आए? खाना खा लिया? मुझे खिला दो। ये तो खिला नहीं रही, ये खिलाएगी। व्रत है। शाबाश शाबाश, मेरा व्रत है आज। चलो इसने तुम्हें खिलाया तो सही, तुमने खिलाया। देखो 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 देखो। चलो अच्छा है, ठीक है। शाबाश, तुम बढ़िया खिला दिया करो मुझे भी। अब व्रत है मेरा, आज खाएंगे, परसों से खाएंगे, ठीक है? ठीक है। हाँ तुम लेके आओगे खाना? तुम मुझे खिलाओगे खाना? तो 3 में से 1 खिलाओ मुझे। शाबाश, ये भी खूब होशियार है। खा लो खा लो, शाबाश, ये होशियार है। रोटियां पराठे हैं भैया को खिला दिया तुमने? खिला दिया, चलो। अच्छा हैं? हाँ चलो बैठ जाओ, ठीक है।